तो दोस्तों आज मैं आपको फिर से एक ऐसा इंसान दिखाने वाला हूँ जो बहुत लंबी लंबी फेंकता है। विदाउट नंबर प्लेट गाड़ी चला रहे हो, चालान होगा आप लोग का। ऐसा है कि गाड़ी के नंबर प्लेट की जरूरत उनको पड़ती है जो एक बार गाड़ी लेने के बाद कभी गाड़ी नहीं ले पाते। और वो बंदा यही है जो एक बार गाड़ी लेने के बाद दोबारा नहीं ले पाता। यार आप लोग खुद इसकी गाड़ी की हालत देखो, छत पे जो कपड़ा है वो फट के नीचे ला पड़ा है। हम ना कपड़ों की तरह गाड़ी को चेंज करते हैं। जी आप वो इंसान हो जो गाड़ी को कपड़े की तरह चेंज करते हो। तो एक काम करो, जो आपकी गाड़ी में फटा कपड़ा लटका पड़ा है इसे भी एक बार चेंज करवा लो। बाकी इस बदमाश को आपको अच्छे से रोस्टर चाहिए तो कमेंट करो।